ये कोई मामूली प्लांट नहीं बल्कि एक बहुत ही बड़ा चोर है। ये है लाइकन्स और तुमने पक्का ऐसे साइंस की टेक्स्ट बुक्स में देखा होगा। इस प्लांट के दो मेन पार्ट होते हैं, पहला एल्गा और दूसरा फंगस। एंड यू विल बी सरप्राइज्ड जब मैं तुम्हें ये बताऊंगा कि ये अपनी सर्वाइवल के लिए खाना तो खुद बनाता है, लेकिन खाना बनाने के लिए इंग्रेडिएंट्स किसी दूसरे पेड़ से चुरा लेता है और उन्हीं वाटर एंड मिनरल्स को एल्गा वाले पार्ट की मदद से खुद की फोटोसिंथेसिस करके खुद का खाना बनाना। लेकिन एक चीज समझ नहीं आई मेरे कि चुराना था तो डायरेक्ट खाना ही चुरा लेता। यू वांट मोर लाइक दिस? देन सब्सक्राइब।